करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस लाल बटन को दबा के सब्सक्राइब कर ले और साइड में नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा ताकि हमारी हेलो एंड वेलकम है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल सिखाओ गुरुजी पर। मेरा नाम है नवाज़ और आज मैं आपको बताने वाला हूं कि टीवी के रिमोट को किस तरह रिपेयर कर सकते हैं। बड़ी आसानी से आप घर पर भी इसे रिपेयर कर सकते हैं। दोस्तों होता ये है कि टीवी के कुछ बटन्स वर्क नहीं करते हैं, हमको लगता है कि रिमोट ख़राब हो गया है और हम शॉप से नया रिमोट ले आते हैं, पर आप ख़राब रिमोट को भी घर पर बस 10 मिनट में रिपेयर कर सकते हैं बड़ी आसानी से। अभी मैं बताता हूँ कि मेरे इस रिमोट में क्या प्रॉब्लम आ गया है और इसे हम किस तरह ठीक करेंगे। आप देख सकते हैं कि अभी यहाँ पर मैं मेनू का बटन प्रेस कर रहा हूँ, तो यहाँ पर मेनू का बटन पर प्रेस करते ही मेनू आ जा रहा है। यहाँ पर कुछ बटन सही से काम कर रहे हैं, मगर मैं जैसे ही वॉल्यूम का बटन दबा रहा हूँ, वॉल्यूम अप और डाउन, तो आप देख सकते हैं कि मैं यहाँ प्रेस कर रहा हूँ मगर वॉल्यूम अप और डाउन नहीं हो रहा है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे करेंगे सॉल्व, आज की वीडियो में हम यही देखेंगे। तो वीडियो को कर दीजिए लाइक और शेयर। चैनल पर आप अगर नए आए हैं तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए ताकि मुझे पता चल सके कि आपको मेरी बनाई हुई वीडियो पसंद आ रही है और मैं आपके लिए दोस्तों ये वीडियोकॉन टीवी का रिमोट है जो कि कुछ बटन इसके सही से काम नहीं कर रहा है। मैं आपको बता दूं कि इसमें मैंने सेल वगैरह भी डाला है, पर फिर भी ये सही से वर्क नहीं कर रहा है। आप देख सकते हैं। अगर आपको पता नहीं है कि ये टीवी के रिमोट के कौन कौन से बटन सही से वर्क नहीं कर रहे हैं, तो एक तरीका आपको मैं बताता हूँ जिससे आप आसानी से पता कर लेंगे कि इसके कौन कौन से बटन सही से वर्क नहीं कर रहे हैं और किन किन बटन को आपको रिपेयर करना है। तो दोस्तों आप अपना कैमरा ऑन कर लीजिए और कैमरे के सामने जैसे ही आप यहाँ पर इस जो सेंसर है रिमोट का उसको कैमरे के सामने कीजिए और आप बटन प्रेस कीजिए, तो देखिए आप उसमें से एक लाइट जलती हुई दिखाई देंगी आपको, जो कि आप अपनी नॉर्मल आँख से नहीं देख पाएंगे। ये कैमरे के सामने रख कर आप हर बटन को प्रेस कर लीजिए, तो ये बटन ब्लिंकिंग होना चालू हो जाएंगे। अगर ब्लिंकिंग हो रही है तो इसका मतलब आपका बटन अच्छे से वर्क कर रहा है, और अगर कोई बटन पे ये ब्लिंकिंग नहीं हो रही है तो हमको उस बटन को रिपेयर करने की ज़रूरत है। तो अभी मैं आपको बताता हूँ, अभी ये मैं बता रहा हूँ, वॉल्यूम अप एंड डाउन का बटन प्रेस करके बताता हूँ कि ये लाइट ब्लिंकिंग कर रही है कि नहीं कर रही है। ये देखिए दोस्तों, ये मैं दबा रहा हूँ, दबाने पर भी आप देख सकते हैं कोई भी लाइट आ नहीं रहा है। तो हमारे को इस बटन को रिपेयर करना है। इसे कैसे रिपेयर करेंगे मैं आपको बताता हूँ। बड़ी आसानी से रिपेयर हो जाता है दोस्तों, बिना किसी खर्च के आप घर पर भी आसानी से कर सकते हैं। घर की महिलाएं भी, बच्चे भी इसे रिपेयर कर सकते हैं। तो अब मैं इसको हमको इसके लिए हमें इसे खोलना पड़ेगा। मैं वीडियो लंबी हो जाएंगी, इसके लिए थोड़ा स्किप कर देता हूँ। इसे डायरेक्टली खोलकर आपको मैं बताता हूँ। अगर आपको इसे खोलने में तकलीफ़ आ रही है तो दोस्तों आपको एक स्क्रू चाबी चाहिए, जिसकी मदद से आप इसको बड़ी आसानी से खोल सकते हैं। इसमें कोई स्क्रू वगैरह नहीं होता है दोस्तों। ये देखिए यहाँ पर इसको सिंपली अटकाना है और इस तरह से इसको पुश करते जाना है, घुमाते जाना है। आप देखेंगे कि ये रिमोट जो है खुलता जा रहा है। इसी तरह से हमको दोनों साइड का खोल लेना है। और आप देख सकते हैं कि ये दोनों ही कवर हमने निकाल लिए हैं। इनको रख देते हैं साइड में। आप देख सकते हैं कि ये प्लेट जो है रिमोट की हमारे सामने आ गई। दोस्तों होता ये है कि इस प्लेट के ऊपर कार्बन आ जाने से प्रॉपर बटन वर्क नहीं करते। हमें इस कार्बन को पहले अच्छे से हम इसे कपड़े से साफ़ करेंगे। इसके बाद में बताता हूँ इसमें क्या करना है आपको, जिससे जो ख़राब बटन है वो भी अच्छे से वर्क करने लग जाएंगे। दोस्तों हम इसे एक कॉटन के कपड़े से अच्छे से साफ़ कर लेंगे, क्योंकि इसके ऊपर सब कार्बन जम जाने की वजह से भी ये काम नहीं करता है। दोस्तों आप इसे साफ़ करने के लिए थिनर वगैरह का बिल्कुल भी इस्तेमाल ना कीजिए। अगर आप थिनर का इस्तेमाल करेंगे तो ये जो बटन्स के पॉइंट है ये इनका ख़राब होने का खतरा बना रहता है, जिससे आपका रिमोट परमानेंटली ख़राब हो जाएगा और आपको नया ही लेना पड़ेगा। तो आप इसे देख सकते हैं आप कितनी गंदगी इसके ऊपर। इसको कपड़े से अच्छे से साफ़ कर लीजिए। इसके बाद मैं बताता हूँ आपको क्या करना है। मेन चीज़, बड़ी आसानी से ये रिमोट चालू हो जाएगा। अब देख सकते हैं कि ये मेरे पास इरेज़र है, रबर जिसे कहते हैं हम, बच्चों के कंपास बॉक्स में आसानी से मिल जाता है। इस रबर से हमको जो है
जो ट्रैक काम नहीं कर रहा है वॉल्यूम अप एंड डाउन का, ये वाला ट्रैक, इसको अच्छे से पहले हम रबर से साफ़ कर लेंगे। इसके ऊपर का सारी गंदगी, कार्बन को जो हमें साफ़ कर लेना है। आप देख सकते हैं कि ये कितना साफ़ हो गया। इन बटनों को देखिए और इसको देखिए कितना साफ़ नज़र आ रहा है। इसी तरह आप पूरे रिमोट के बटनों को साफ़ कर लीजिए। इससे आपका जो रिमोट है, जो दूसरे बटन ख़राब होने वाले हैं वो भी ख़राब नहीं। देख सकते कितना ख़राब हो गया। इतना नई ऐसी प्लेट हमारी बन गई है। इसे दोबारा से कपड़े से साफ़ कर लेंगे। जो गंदगी इस पर चिपकी हुई है वो पूरी निकल जाएगी। आप देख सकते हैं कि हमारी प्लेट बिल्कुल ही नई प्लेट जैसी दिखाई दे रही है। अब हम देखेंगे कि इसके ये प्लेट काम कर रही है या नहीं। तो अब मैं रिमोट को वापस से असेंबल कर लेता हूँ, वापस से पैक कर लेता हूँ और देखते हैं कि ये बटन काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। वीडियो ज़्यादा बड़ी ना हो इसलिए मैं इसको स्किप कर रहा हूँ दोस्तों। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमने रिमोट को वापस से फिट कर दिया है। जैसे हमने खोला था वैसे ही हमने फिट कर दिया है। और इसमें मैं सेल लगा के दिखाता हूँ कि रिमोट से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। पहले हम कैमरे पे टेस्ट करेंगे, उसके बाद टीवी पे टेस्ट करेंगे दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, अभी ये वॉल्यूम अप एंड डाउन का बटन हमारा चल नहीं रहा था, ये देखेंगे। देखिए दोस्तों, वॉल्यूम अप और डाउन। अब मैं आपको टीवी पे बताता हूँ कि इसमें हमारा बटन काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। दोस्तों हमने टीवी को कर दिया है ऑन और अब देखते हैं। ये देखिए आप, मैं इसके वॉल्यूम का बटन प्रेस कर रहा हूँ और ये देखिए वॉल्यूम अप और डाउन होना शुरू हो गया है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको हमारे बनाए हुए वीडियो पसंद आया हो। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए और चैनल पर आप अगर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहता हूँ। और मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़, जय हिंद।